हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ खांसी का अचूक इलाज, जिसमें मैंने एक अदरक का टुकड़ा और गुड़ और काली मिर्च ली है। और इसे मैंने खुद अपने घर पर और दूसरे लोगों पर भी एक्सपेरिमेंट किया है। जिसको मैंने अदरक को धीमी आंच पर थोड़ा हल्का सा भुना है और इसको हल्का हल्का भून लेंगे धीमी आंच पर। अब हमने अदरक को भून लिया है और इसको ठंडा होने के लिए रख दिया है। और इतना अदरक ठंडा होता है इतने हम गुड़ को थोड़ा पीट लेंगे और काली मिर्च को भी पीट लेंगे। अब हम अदरक को चाकू की सहायता से साफ कर लेंगे। अदरक को साफ करने के बाद अब हम इसको मिक्सी या फिर ओखली की सहायता से बारीक पीस लेंगे। अब इसको ओखली की सहायता से पतला सा पेस्ट बना लूँगी। अब हमारा पेस्ट तैयार हो गया है और इसको कढ़ाई में डाल दूँगी। 1-2 सेकंड तक हल्का सा इसको हम भून लेंगे और इसे भूनने के बाद इसमें अब गुड़ डाल दूँगी और साथ में काली मिर्च भी डाल दूँगी और इसको धीमी धीमी आंच पर हम पका लेंगे। और इसको हम धीमी धीमी आंच पर पका लेंगे। तो हमारी खांसी की दवाई तैयार हो गई है। जिसको भी खांसी हो सुबह शाम इसको थोड़ा थोड़ा ले ले और 2-3 दिन बाद खांसी हमारे ठीक हो जाएगी।